साउंड ऑफ सी, जैसा कि हम जानते हैं सी की 2 साउंड्स होती है, क स। कैसे पता लगा सकते हैं? व्हेन सी फॉलोड बाय ए ओ यू तो उसकी साउंड आती है क। व्हेन सी फॉलोड बाय ई आई वाई देन साउंड इज स। So let's discuss some example here. First is cutting. यहाँ हमने सी को क बोला because C is followed by U. Next is camera. Okay. यहाँ पे भी आपका वो आ रहा है cloud. So इसको क्या बोलेंगे? cloud. Clown. Carpet. These all sounds are क। ठीक है, जहां भी क के बाद सी के बाद ए ओ यू आएगा वहां हम सी को बोलेंगे क। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में जहां भी सी के बाद ई आई वाई आ रहा है उनको हम बोलेंगे स। लाइक फर्स्ट इज circle. Here C is followed by I. That's why C is called S. C is called S. Circle. Next is central. C is followed by E. Next one is citizen. Same, C is followed by I here. Century, C is followed by E, so we can say here C sound is S. So आज हमने क्या सीखा? C की हमारे पास 2 साउंड्स होती हैं, क स। क साउंड्स मीन्स जहां C के बाद A O U यूज हो वहां साउंड C की हो जाती है क। नेक्स्ट में जहां साउंड C के बाद आई ई वाई ये टर्म यूज हो वहां हम सी को बोलते हैं स। सेम जैसे कर्टेन, कैमरा, क्लाउड, क्लाउन, कारपेट, दीज आर द साउंड क। सर्कल, सेंट्रल, सिटीजन, सेंचुरी, दीज आर द साउंड्स स। ओके, एट लास्ट पूरा हम एक बारी दोबारा देख लेते हैं। साउंड ऑफ लेटर सी, जैसे कि हमने डिस्कस करा फर्स्ट पार्ट में, हार्ड साउंड जो कि आपका क था ना, दिस इज कॉल्ड हार्ड साउंड। हार्ड साउंड ऑफ लेटर सी व्हेन सी इज फॉलोड बाय ए ओ यू। जब सी आपका फॉलोड कर रहा है ए ओ यू, उसके बाद सी के बाद आ रहा है ए ओ यू, सो हार्ड साउंड क्या होगा यहाँ पे? क। नेक्स्ट पॉइंट इज सॉफ्ट साउंड. Soft sound means when C is followed by E, Y, I. So soft sound of C will be S. Okay? Next हम बात करेंगे letter G की. Sound of letter G. So hard sound, soft sound. G की भी 2 sounds हैं. One is hard and next is soft. G is hard sound of G. J is hard, soft sound of G. First we discuss about hard sound. When G followed by A, O, U. When G followed by A, O, U, the sound comes G. G की क्या sounds हो जाएगी तब? G. So कुछ examples दिखाते हैं. First is gum. Here G is followed by U, तो G की साउंड क्या हो गई? G. Gum. Next is glow. Okay. Grow. Got. Glass. यहाँ आपकी G की साउंड क्या होगी? G, क्योंकि जी किसके बाद, जी किससे पहले आ रहा है? ए ओ यू। नेक्स्ट बात करते हैं हम सॉफ्ट साउंड की. When G sound is J.
उसे हम क्या बोलते हैं, सॉफ्ट साउंड। कब आती है जी की ज साउंड, when G is followed by E I Y। जब G के बाद E I Y लेटर आते हैं तो G की साउंड हो जाती है ज। एग्जाम्पल्स, जिराफ, ओके। नेक्स्ट वन इज जिम, जीनियस, gem, gentle, okay। Here the sound of G is j। क्यों? क्योंकि G के बाद यूज हो रहा है E I Y। तो गाइज ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए प्लीज डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब माय चैनल। टिल देन कीप वॉचिंग, कीप रीडिंग, कीप प्रैक्टिस। बाय बाय, टेक केयर।